फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वैकेंसी है वो ACMV HVAC मेंटेनेंस सुपरवाइज़र की है। कंपनी का नाम है अलाइट प्राइम इलेक्ट्रोमैकेनिकल सर्विसेज। इसमें आपको लोकली अवेलेबल होना है। देन यू शुड हैव QID एंड NOC। बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में। देन 3 to 5 years एक्सपीरियंस एज अ मेंटेनेंस सुपरवाइज़र होना चाहिए और आपके पास कतर का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। अगर ये रिक्वायर्ड फुलफिल है तो आप अपनी CV ईमेल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे। थैंक यू।